एक जंगल था जहां कबूतर और गाय रहते थे और अपना समय एक साथ बिताते थे। एक दिन कबूतर भोजन की तलाश में उड़ रहा था जब उसने एक शिकारी को गाय की ओर आते देखा। वो तुरंत गाय के पास गया और उसे खतरे की चेतावनी दी और वे एक साथ भागने में सफल रहे। उन्होंने एक दूसरे को गले लगाया। गाय ने उसका शुक्रिया अदा किया। इस घटना ने उनकी दोस्ती को और मजबूत किया और उन्होंने हमेशा एक दूसरे का साथ देने की कसम खाई।